फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे ड्रिल मशीन। ये ब्लैक एंड डेकर कंपनी की है और मैंने इसको कल ही मंगाया है और एक ऑफ़र में चल रही थी। वैसे तो 2300 समथिंग की है, लेकिन मुझे ये ऑफ़र में 1700 की पड़ गई है। तो ये एक 500 वाट की 10 mm VSR हैमर मशीन है। तो इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। इसका जस्ट ये कस्टमर नेम, ये गारंटी कार्ड है, कस्टमर कॉपी है और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं दिया हुआ है, बस दिखा रखा है कि कैसे इसको मशीन को खोलना है, क्या क्या पार्ट्स है, ये सब इसमें दिखाया हुआ है। और बाकी इसके अंदर ये ड्रिल मशीन है और इसके साथ में ये कुछ ड्रिल बिट्स आई हैं। मैंने कुछ शॉप से भी ख़रीदी है। तो आइए इस ड्रिल मशीन को देखते हैं इसमें क्या क्या रखा है। ये 1700 में ये आई थी। तो फ्रेंड्स, मैंने इसमें ये जो हैंडल है, ये वाला हैंडल जो इस पर लगाया हुआ है, मैंने कल 30 रुपये का ख़रीद के दुकान से लाया था। तो 30 रुपीज़ का ये आपको दुकान से मिल जाएगा। बाकी ड्रिल मशीन ये काफ़ी पावरफुल है। मैंने इसको यूज़ भी किया है अपने घर में। कल मैंने इससे वो पाइप्स आप देख रहे हैं, मैंने वो कल पाइप काटे थे। और लेकिन आप सोच रहे होंगे इसको पाइप हम किससे कैसे काट सकते हैं। तो आप ये देखिए, मैंने इसको अपने हाथों से कल बनाया था। ये 10 mm का ये नट है और इसमें आप इसको लेके आइएगा। इसमें आप इधर एक वॉशर लगाएंगे। आप इधर देख रहे हैं, एक वॉशर लगा हुआ है और इधर एक वॉशर लगा हुआ है और दोनों तरफ ये नट से कसे हुए हैं। तो आप देख रहे हैं मैंने इसको यूज़ किया हुआ है। इस पर आपको निशान दिख रहे होंगे। तो और इस पर मैंने लकड़ी काटने का भी एक बनाया है। ये लकड़ी काटने का एक रोटर है। तो आप देख सकते हैं ये कल थोड़ा सा इस पर निशान लग गए हैं। मैंने इसको यूज़ किया है, काफ़ी पावरफुल मशीन है। और ये इसकी कुछ बिट्स हैं। इसमें ये आप ड्रिल बिट्स देख रहे हैं। ये वाली जो बिट है ये मैंने दुकान से ख़रीदी है और ये 30 रुपये की ड्रिल बिट आई है, जो कि ये हमारे ये नट वगैरह होते हैं उनको खोलने के लिए यूज़ होती है। और इसमें दो तरह के बिट्स हैं। इसमें जो ये वाली जो बिट है ये इस ड्रिल मशीन के साथ आई थी, जो कि वॉल बिट्स हैं। ये दीवार में छेद करने वाली बिट्स हैं ये वाली। और मैंने बाकी शॉप से जा कर के ख़रीदी है। तो ये वाली जो है, तो ये वाली फ्रेंड्स, ये वाली जो आप बिट्स देख रहे हैं ये मैंने कल शॉप से ख़रीदी है। इसके साथ में सिर्फ ये वाली 4 बिट्स आती है जो कि वॉल बिट्स हैं। आप इनके कलर में डिफरेंसेस देख रहे होंगे। ये हल्की सी ब्लैक दिखाई देती है और ये वाली वॉल बिट्स है जिससे कि दीवार में छेद किया जाता है। ईंट वगैरह है, जिससे ईंट है, दीवार है, मार्बल है और ये सब उसमें होता है। और ये वाली जो है ये इससे छोटी छोटी मैं लेकर के आया था, 5 ड्रिल बिट में लेकर के आया था। तो आप इससे लोहे में भी सुराख कर सकते हैं और वुड में भी कर सकते हैं। तो ये लोहे वाली जो है वुड के लिए काम आ जाती है। तो आपको वुड बिट्स ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें हम इस ड्रिल बिट में, इस ड्रिल के अंदर हम जो है ये बिट्स लगा कर देखेंगे किस तरीके से लगाई जाती है। तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर ये इसमें की जो है पहले से फिट आ रखी है। ये इसकी की है और इसको हम यहाँ पर हम सेट करेंगे इधर, और ये इस तरीके से रोटेट होगा। अब ये पूरा खुल चुका है। देखिए, आप देख रहे होंगे ये पूरा खुला हुआ है। जैसे इसको हम ऐसे टर्न करते जाते हैं, आप देख रहे हैं ये ऐसे बंद होते चले जाते हैं। ये धीरे धीरे ये आगे आ गया। तो आप इसमें बिट लगाएंगे ये। तो ये बिट लगाने के बाद इसको कसने के लिए कंटिन्यू इसको आप ऐसे रोटेट कीजिए, ऐसे रोटेट कीजिए। तो ये टाइट हो गई है और ये फ्रेंड्स अब निकलेगी नहीं है। तो इसको थोड़ा और टाइट कर दीजिएगा, आप ऐसे और टाइट कर दीजिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। अब बाकी जो मैंने ये आयरन काटने का ये बनाया है, ये थोड़ा फंस रहा है इसमें, क्योंकि पूरा ये जो चक है ये भी 10 mm की ही है। तो और जो नट है हमारा ये भी 10 mm का है। तो उसको थोड़ा सा और ओपन कीजिए तो बिल्कुल आखिरी मोमेंट पर ये आके लग जाता है। और इसको आप ऐसे टाइट कर दीजिए।
काफ़ी टाइट करना जिससे कि ये बाहर ना हो जाए। तो मैं इस हैंडल को लेके आया था क्योंकि मुझे कल लोहा काटने में ऐसी प्रॉब्लम हो रही थी। हो सकता था कि मेरा हाथ इस चक पे लग जाता, लेकिन मैं फिर इसको ले आया। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पर ये दो हैं, इसमें रोटेट करने की ये ऑप्शन है। एक क्लॉकवाइज है, एक एंटी क्लॉकवाइज है। तो आप जब इसको लगाएंगे तो इसको क्लॉकवाइज आगे घुमाइएगा, ऐसे क्लॉकवाइज घूमना चाहिए ये। ठीक है, ऐसे अगर घुमाएंगे तो आपके मुंह पे चिंगारी वगैरह आएंगी, और जब ये लोहे से छूटेगा एकदम से तो आपकी तरफ आ सकता है। तो फ्रेंड्स, ये जो ऑप्शन है इधर आपके लेफ़्ट हैंड साइड में, ये वाला लेफ़्ट हैंड साइड होना चाहिए। तो इससे जो है क्लॉकवाइज घूमती है, और ये राइट हैंड साइड अगर होगा तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ब्लैक एंड डेकर की काफ़ी अच्छी ये मशीन है, ड्रिल मशीन है। यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक इस पर आप देख रहे हैं ये ड्रिल, इसका बिट का निशान बना हुआ है। तो ये इम्पैक्ट है, एंड ये हैमर है, ये हैमर ऑप्शन है, यहाँ पर हैमर बना हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो राइट हैंड साइड पर ये हैमर का ऑप्शन दिया गया है, और लेफ्ट हैंड साइड पर ये इम्पैक्ट का ऑप्शन दिया गया है। कई लोग इम्पैक्ट वाली मशीन ख़रीद लेते हैं, इम्पैक्ट ड्रिल मशीन जो होती है वो ख़रीद लेते हैं। तो बेहतर रहेगा कि आप जो है ये हैमर मशीन ख़रीदें, उसमें ये दोनों ऑप्शन आते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी मैं इसको आपको चला के दिखाऊंगा किस तरीके से ये वर्क करेगी। तो चलिए देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका तार जो है प्लग में लगा दिया है। तो ये आप तो ये जो आपका ये सॉकेट है, ये इसको जितना आप दबाएंगे उतना ये धीरे धीरे उतना तेज़ घूमेगी। अभी आप देखिए धीरे घूम रही है, इसको थोड़ा और दबाएंगे तो ये और तेज़ तो इस तरीके से ये काम करती है। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पर ये इसको स्टॉप करने के लिए, यानी कि एक ही स्टेप पर रखने के लिए आप इसको दबाने के बाद ऐसे दबा सकते हैं। इसको कंटिन्यूसली आपको हाथ से दबाने की ज़रूरत नहीं है। ये इसका प्लग है, इसको पकड़ लेता है, और आप देखिए इससे आप आयरन वगैरह काट सकते हैं। काफ़ी अच्छा ये घूम रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो अभी देखते हैं वुड वाली आपको कैसे घुमानी है। अभी ये क्लॉकवाइज नहीं है, क्योंकि ये जो है मेरे राइट हैंड साइड में मैंने किया हुआ है, इसको आप एंटी क्लॉकवाइज ही घूम रही थी। अभी ये क्लॉकवाइज घूमेगी, जैसे घड़ी घूमती है। तो अभी देखिएगा ये क्लॉकवाइज घूम रही है, तो ये क्लॉकवाइज आपको चलानी है। ठीक है, तो इसको मैं हटा देता हूँ इससे, और ये मैं आपको लकड़ी काटने वाली जो है ये ब्लेड, इसको लगाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके ये जो तीत हैं ये क्लॉकवाइज की तरफ होनी चाहिए। ये जो दांत आप देख रहे हो ना, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होनी चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नहीं होनी चाहिए। और ये जो आप प्रिंट देखेंगे, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे कि प्रिंट है तो हम प्रिंट साइड से मैं लगा देता हूँ। तो कईयों में प्रिंट आगे होता है, कईयों में ये प्रिंट पीछे होता है। तो मैंने इसको कल गलत फिट कर दिया था, तो मैंने इसको दोबारा से रोटेट करके लगाया है। तो आप जो है ये इस तरीके से क्लॉकवाइज अगर घूमेगी तो ये घूम करके आपकी तरफ नहीं आएगी। अगर छूटेगी तो आप इसको क्लॉकवाइज ही घुमाइएगा। अभी आप देखेंगे ये क्लॉकवाइज घूम रही है, और स्पीड में घुमाएंगे तो काफ़ी अच्छी लकड़ी काटती है। मैंने कल इससे काफ़ी बड़ा ब्लॉक काटा है। तो आप इसको हैमर की तरफ ही रखिएगा, क्योंकि ये ऑप्शन जो ये पावर जो है वो काफ़ी अच्छी देती है। और हैंडल टूल आप ख़रीद लीजिएगा, कि इसके साथ हैंडल ये टूल नहीं आता है हैंडल। ये शॉप से आपको 30 रुपीज़ का वो बता रहा था, मुझे 20 रुपीज़ का ही मिल गया था। तो ये मशीन काफ़ी अच्छी है, आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। और अगर आपको ये 10 mm की ये 13 mm में कन्वर्ट करनी है तो आप ये चक को बदल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। और अगर आपको ये अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।